हेलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटिक कंप्यूटर स्टोर में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बिल्ड करेंगे एक बहुत ही परफेक्ट बजट गेमिंग पीसी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पूरा फुल पीसी बिल्ड करेंगे जिसमें सीपीयू भी है और एलईडी भी है, कीबोर्ड माउस भी है। तो दोस्तों ये जो पीसी है ये बहुत ही एक अच्छी शानदार परफॉर्मेंस वाला अंडर बजट वाला एक गेमिंग पीसी होगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि हमने कौन कौन से पार्ट्स का इस बिल्ड में इस्तेमाल किया, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या, उनकी फीचर्स क्या होंगी, और हम इस पीसी को असेंबल भी करेंगे और असेंबल करने के बाद कुछ गेम प्ले भी इस पर करके देखेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों प्रोसेसर की अगर आप बात करते हैं तो हमने इस बिल्ड में जो प्रोसेसर इस्तेमाल किया है वो है AMD Ryzen की तरफ से आने वाला 3600, जो कि एक 6 कोर 12 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर रहता है। और जो उसकी कैशे मेमोरी है वो है 36 MB, और जो इसकी बेसिक फ्रिक्वेंसी है वो है 3.60 GHz, एंड जो अपटर फ्रिक्वेंसी है वो 4.20 GHz रहती है। तो बहुत बढ़िया एक शानदार प्रोसेसर ये है AMD Ryzen की तरफ से 3600। तो ये वाला हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों इस प्रोसेसर की जो कॉस्ट आती है वो है अभी 16,000 रुपये, 16,000 रुपीज़ में आपको प्रोसेसर मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है MSI की तरफ से आने वाला B450 Pro VDH Max। तो दोस्तों ये बजट B450 वाला मदरबोर्ड है जो कि हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। इसमें आपको 4 रैम स्लॉट मिलते हैं जो कि सपोर्ट करता है 64 GB तक, एक M2 SSD वाला स्लॉट है, एक ग्राफिक्स का स्लॉट है, और पीछे भी आपको सारे पोर्ट्स इसमें मिल जाते हैं। तो दोस्तों अगर इस मदरबोर्ड के बारे में आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा रिव्यू वीडियो देख सकते हैं, हमने इस मदरबोर्ड पे एक रिव्यू वीडियो किया हुआ है। और दोस्तों इस मदरबोर्ड की जो कॉस्ट आती है वो आती है 7,000 रुपये, 7,000 रुपीज़ में ये मदरबोर्ड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये वाला मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है MSI का B450 Pro VDH Max। तो दोस्तों रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो है HyperX Fury की तरफ से आने वाली 8+8 में 16 GB, 8+8 में 16 GB, 3200 मेगाहर्ट्ज़ की 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है ये वाली। तो ये बहुत बढ़िया रहेगी इस बिल्ड के लिए, 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है, बहुत अच्छे से परफॉर्म करेगी इस बिल्ड के साथ में। तो इस रैम की जो कॉस्ट आती है सिंगल स्टिक की वो है 3,800 रुपीज़, 3,800 रुपये में आपको एक सिंगल स्टिक ये मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो है WD की तरफ से आने वाली 120 GB की M2 वाली SSD हमने इस्तेमाल की है। तो दोस्तों मैंने पहले भी आपको बताया है कि हमेशा जब आप सिस्टम बिल्ड करें तो SSD का इस्तेमाल ज़रूर करें, क्योंकि SSD से हमारा सिस्टम बूस्टअप हो जाता है, हमारे सिस्टम की स्पीड बहुत बढ़ जाती है। तो हमने इसमें WD की 120 GB की M2 SSD इस्तेमाल की, जिसकी कॉस्ट है अभी 2,500 रुपये, 2,500 में आपको ये SSD मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो है WD की तरफ से आने वाली 7,200 RPM की 1,000 GB की 1 TB की हमने हार्ड डिस्क इस बिल्ड में इस्तेमाल की, जिसकी कॉस्ट है अभी 3,200 रुपये, 3,200 रुपीज़ में ये हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों जो नेक्स्ट कंपोनेंट है बिल्ड का वो है कैबिनेट। तो जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो कॉर्सर की तरफ से आने वाला कार्बाइड सीरीज का 175R RGB, जो कि एक साइड से ट्रांसपेरेंट वाला कैबिनेट रहता है और साथ में RGB कैबिनेट रहता है। तो ये वाला कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों इस कैबिनेट की जो कॉस्ट आती है वो है अभी 3,800 रुपये या फिर 4,000 रुपये के आसपास ही आपको मिल जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है पावर सप्लाई। तो जो पावर सप्लाई हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो है सर्कल की तरफ से आने वाली 500 वोल्ट की, ये वाली हमने SMP इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया ये SMP से सफिशिएंट रहेगा इस बिल्ड के लिए। तो दोस्तों इस SMP की जो कॉस्ट है वो है 3,000 रुपीज़, 3,000 रुपये में आपको SMP मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है बिल्ड का वो है ग्राफिक्स कार्ड। तो जो हमने ग्राफिक्स कार्ड इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है जोटेक की तरफ से आने वाला 1650 सुपर 4 GB DDR6 मेमोरी वाला हमने ग्राफिक्स कार्ड इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत बढ़िया रहेगा। इस बिल्ड के साथ में आसानी से गेमिंग और वीडियो एडिटिंग आप इसमें कर लेंगे। तो दोस्तों ये जो ग्राफिक्स कार्ड है इसकी कॉस्ट अभी है 13,800 रुपये, 13,800 में आपको ग्राफिक्स कार्ड मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक LED मॉनिटर। तो जो LED हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो HP की तरफ से आने वाला 22F, जो कि एक फुल HD IPS पैनल साथ में बॉर्डरलेस वाला LED मॉनिटर है, जिसका रेफ्रेश रेट 75 रहता है। तो बहुत आसानी से ये गेमिंग और वीडियो एडिटिंग करा देगा। तो दोस्तों इस LED की जो कॉस्ट आती है वो है 11,000 रुपये, 11,000 रुपीज़ में ये आपको LED मॉनिटर मिल जाता है। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है कीबोर्ड माउस। तो जो कीबोर्ड माउस हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है इंटेक्स की तरफ से आने वाला कॉम्बो 400, जो कि एक मैकेनिकल 8 GB कीबोर्ड माउस रहता है और गेमिंग के लिए बहुत बढ़िया परफेक्ट रहेगा। तो ये वाला हमने कॉम्बो 400 फ्रॉम इंटेक्स ये वाला कीबोर्ड माउस हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया, जिसकी कॉस्ट है 1,000 रुपये, 1,000 रुपीज़। तो दोस्तों हमने देख लिया कि हमने कौन कौन से पार्ट्स का इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, उनके टेक्निकल डिटेल भी हमने देख लिए, फीचर्स भी हमने देख लिए। तो आइए दोस्तों अब हम पीसी को असेंबल करते हैं। असेंबल करने के बाद कैसा दिख रहा है, उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, और असेंबल करने के बाद हम इस पर कुछ गेम प्ले भी करके देखेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
today. I kill you. I'm burning. Barbacoa, help me! I will carve my neighbor! Hurry now! Follow the river! It will lead you to Laurentius! Mother, no! Hugo, follow me. Now! Kill their sister! Soldiers, this way! What's happening? Where's Mommy? She'll catch up with us! Run! As fast as you can! Be careful, goddammit! The ground is shaking. Amicia, the ground is shaking. Don't stop! They're right behind us! Straight on! Harry, straight on! Where are we going? They won't be able to find us. Just keep running! Amicia, we have to go back and look for Mommy. We can't let them catch us! Where did we go? No, I don't know! There's something in the ground, Amicia. Are we going to die? No! We have to lose them! Oh no! They're everywhere! What do we do? Take a deep breath. I'm getting hit over here. Enemy down. Downed another. I killed an enemy. Reloading. Getting shot at. And that's all of them. Good job, compadres. Good Already kill, friend. inside. Optics here. Hit the ejector seat. Yeah! Target over there. Enemy down. Ready to fly on a zip line. Also right here. Another enemy down. That one's out for the count. I'm taking fire, friends. Contact with I'm target. taking shots. Recharging my shields. Hostile. Reloading. Down that one. Charge the shields. Contact.
precision airstrike. Get down. Enemy UAV overhead. Five, 4, 3, 2, 1, go. 50, 6 left of a crest, into 6 right of a crest, extra long, 30, 4 right, into 6 left of a crest, extra long, tightens 3 of a crest. Into cut, 3 right long, opens, 6 of a crest, 30, 6 left of a crest long, caution 30, turn 4 right through very narrow gate, a crest to 6 right long, water splash 30, 4 left of a crest, into cut 4 right long, into cut 5 left, slow 30, turn cut 4 left, into hairpin right, around bales. 50, 6 left, 120 over narrow bridge, 6 left long, tightens, don't cut, turn 3, 30, 4 right of a crest long, into 4 left long of a crest, 100, 6 right extra long, tightens 5 over crest, extra long, tightens 3, 30, cut 4 left of a crest long, into 5 right of a crest, tightens 30, 5 right of a bump. Priest is somewhere in this facility. I cannot pinpoint his exact location at this time. Welcome, Slayer. Is my time to begin? Let's see if you're strong enough to survive this cursed season. The Slayer has arrived. All mortally challenged personnel, please be advised.
तो दोस्तों जैसे कि आपने देख लिया, हमने इस पीसी को असेंबल कर लिया है। असेंबल करने के बाद बहुत बढ़िया लग रहा है। हमने इसमें जो कैबिनेट इस्तेमाल किया वो एक डिसेंट सा सिंपल लुक वाला कैबिनेट इस्तेमाल किया है। कोई ज़्यादा आजी वाला कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल नहीं किया है। वहीं अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो हमने इस सीपीयू पे, इस पीसी पे गेम खेल के भी देख लिए हैं, उसके एफपीएस भी हमने चेक कर लिए हैं। तो बहुत आसानी से इसमें गेमिंग हो जा रही है। तो बहुत बढ़िया ये गेमिंग पीसी या फिर वीडियो एडिटिंग का पीसी बना है। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं जिसके लिए आपका बजट 70,000 रुपये, तो आप सेम टू सेम पीसी बिल्ड कर सकते हैं, जो कि एक बहुत परफेक्ट गेमिंग पीसी या फिर वीडियो एडिटिंग का पीसी होगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि जो हमने पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं उनकी इंडिविजुअल कॉस्ट कितनी है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोसेसर की। तो जो प्रोसेसर की कॉस्ट है वो है 16,000 रुपये। 16,000 में आपको प्रोसेसर मिल जाएगा। जो बोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 7,000 रुपये। 7,000 में आपको बोर्ड मिल जाएगा। और जो रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की उसकी सिंगल स्टिक की कॉस्ट है 3,800 रुपये। 3,800 में आपको रैम मिल जाएगी। और जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 2,500 रुपये। 2,500 में आपको SSD मिल जाती है। और जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट है 3,200 रुपये। 3200 रुपये में आपको ये हार्ड डिस्क मिल जाएगी। और जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 4,000 रुपये। 4,000 में आपको कैबिनेट मिलेगा। और जो हमने एसएमबीएस इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है 500 वॉट का सर्कल का, उसकी कॉस्ट है 3,000 रुपये। 3,000 में आपको एसएमबीएस मिल जाएगा। और जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस्तेमाल किया है इसमें जोटेक का 1650 सुपर, उसकी कॉस्ट है 13,800 रुपये। 13,800 में आपको ग्राफिक्स कार्ड मिल जाएगा। और जो हमने एलईडी इस बिल्ड में इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट है 11,000 रुपये। 11,000 में आपको एलईडी मॉनिटर मिल जाएगा। और जो कीबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 1,000 रुपये। 1,000 में आपको कीबोर्ड माउस का बंडल मिल जाएगा। तो दोस्तों टोटल जो सीपीयू की कॉस्ट आती है वो है 70,000 रुपये। 70,000 में पूरा पीसी बनके कंप्लीट हुआ है। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या फिर किसी भी तरह का आप कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं, तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondoorcomputer.com पर विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पे विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड लालघाटी स्क्वायर भोपाल पर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, या फिर इसी तरह के वीडियोस और भी देखना चाहते हैं कंप्यूटर के बारे में तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।